हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल ए वी टैग में। दोस्तों, ये वीवो का Y12 फ़ोन है। इसमें ये दिक्कत है दोस्तों, इसमें जो चार्जिंग जैक ख़राब है। चार्जिंग जो है सही तरह से नहीं कर पा रहा, कभी हिल रहा है, मतलब टूट चुका है जैक, इसका गड़बड़ कर रहा है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको इसका जो जैक है वो चेंज करना बताएंगे। प्लेट नहीं चेंज करेंगे, खाली जैक चेंज करेंगे। कई बार लोग प्लेट चेंज कर देते हैं डायरेक्ट। प्लेट चेंज ना करके हम सिर्फ और सिर्फ इसका जैक चेंज करेंगे। जैक से ही इसका सोल्यूशन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले अब इसका जो है दोस्तों सिम ट्रे बाहर करेंगे। सिम ट्रे बाहर करने के बाद इसका बैक ढक्कन खोल के इसे ओपन कर लेंगे, बाहर निकाल लेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद इस फिंगर का ध्यान रखना, थोड़ा फिंगर में इस फिंगर को निकाल लेंगे प्लेट से बाहर, ठीक है। ये फिंगर हमारा बाहर हो गया, ढक्कन हमारा जो है फ्री हो गया अब है। इसके बाद ये पीछे का जो है यहाँ प्लेट लगी होती है दोस्तों, इसी जगह से हम प्लेट निकालेंगे। इसे खोल लेते हैं पहले, इसकी डिब्बी जो ऊपर की स्पीकर वाली डिब्बी बोलते हैं इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने के बाद दोस्तों इससे जो है इसके अंदर प्लेट है, प्लेट में जो जैक लगा होता है उसे चेंज करेंगे, ठीक है। इसे खोल लेते हैं हम। सारे पेज खोल लेने हैं पहले, उसके बाद ये आसानी से निकल जाएगा। ठीक, ये बाहर आ चुका है, ठीक है दोस्तों। अब जो है इसका जो कनेक्टर है चार्जिंग वाला, इसे हटा देंगे। इस वाले कनेक्टर जो पत्ता होता है लगा हुआ, ये नेटवर्क की वायर है, इसे हटा देंगे। इसके बाद इसे प्लेट को बाहर निकाल देंगे, ठीक है दोस्तों। ये देखिए, ये प्लेट है चार्जिंग वाली। इस प्लेट को दिखाता हूँ मैं नज़दीकी से थोड़ा सा। ये देखिए, ये जैक है। इस जैक को हम जो है चेंज करेंगे, ठीक है। ये आसानी से चेंज हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। इससे पहले भी शायद किसी ने ये जैक चेंज किया है, लेकिन अब दोबारा करेंगे चेंज इसे हम। फिर मशीन से जैक को निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, हीट मशीन से नॉर्मल हीट से ही ये बाहर आ जाएगा, क्योंकि ज़्यादा हीट नहीं मांगता है ये जैक, नॉर्मल हीट से ही बाहर आ जाता है। ये देखिए, आसानी से बाहर आ गया। और इसके दो पीछे के प्रिंट भी पड़े हुए हैं, और शायद प्रिंट पे देखो कितना कार्बन सा लगा हुआ है। इसे बाहर निकाल के दोस्तों देखिए, मैं दिखाता हूँ कितना कार्बन है। इसके प्रिंट देखिए कितना कार्बन लगा हुआ है। कोई दिक्कत नहीं, प्रिंट तो ठीक है, नॉर्मल प्रिंट है, लेकिन हो जाएगा। साफ़ कर लेते हैं पहले से। अच्छे से सफाई कर लेते हैं इसकी। सफाई करने के बाद फिर दिखाऊंगा मैं आपको सफाई करने के बाद। देखिए, प्रिंट इसके एकदम साफ क्लीन हो गए, और इसमें आसानी से जैक लग जाएगा दोस्तों। इस पर जो थोड़ा सा पेस्ट लगा के जो है हम सोल्डिंग कर लेंगे। और इसमें से थोड़ा सा सोल्डिंग करके इसका जो पिने है, इस पिने को साफ कर लेंगे। देखिए, आसानी से बाहर हो जाता है ऐसे सोल्डर। देखिए कितने आसानी से सोल्डर बाहर हो गया। अब जो इसमें हम डायरेक्ट जैक फिट कर देंगे दोस्तों, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, आराम से फिट हो जाएगा। ये जैक है इसका। इस जैक को दोस्तों पहले सोल्डिंग कर लेंगे इसकी पिनों पे। ठीक है दोस्तों, सोल्डिंग इस पर हो चुकी है। सोल्डिंग होने के बाद अब जो है दोस्तों इसे हम आसानी से जो है फिट कर देंगे। देखिए, इसे डायरेक्ट ऐसे बिना हीट मशीन के ही ये फिट हो जाएगा। आयरन से ये फिट कर देंगे इसे हम,
ठीक है, आयरन सी बतरी मजबूती से फिट हो जाता है ना, करना कुछ नहीं है। देखिए आसानी से फिट हो जाएगा ये। इसके ऊपर से सोल्डर जो हम लगा देंगे। देखिए अच्छी तरह से फिट हो जाएगा ये। अब जो है पीछे से थोड़ा सोल्डिंग कर देते हैं, आसानी से ये पिन जो है बाहर आ जाएंगे, बढ़िया हो जाएगा मतलब। अब इसके पीछे की पिनों पर सोल्डिंग कर लेते हैं। जैक हमारा फिट हो चुका है, कंप्लीट हो जाएगा अभी। देखिए सारी पिनों पर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेनी है, पेस्ट वेस्ट लगा के बढ़िया करके, कोई पिन मिली हुई ना रहे, मतलब आसानी से इसे सोल्ड करना है अच्छी तरह से। देखिए दोस्तों ये फिर सब लग चुकी हैं, मैं दिखाता हूँ आपको नज़दीक से थोड़ा सा। ये देखिए सोल्डिंग हो गई पिने सारी, जैक हमारा फिट हो चुका है कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, ये देखिए आसानी से जैक फिट कर दिया हमने बिना हीट मशीन के। इसे फिट करने के बाद अब दोस्तों चार्जिंग करके दिखाएंगे। अब इसे फिट कर लेते हैं। फिट करने के बाद अब दिखाएंगे आपको चार्जिंग इसकी 100% चलेगी। ठीक है, सारे पेज कस के से मैं आपको दिखाऊंगा चार्जिंग चलाकर इसमें। ठीक है, 100% चार्जिंग चलेगी, बढ़िया फर्स्ट क्लास चार्ज करेगा, हाई स्पीड से चार्ज करेगा। देखिए पिन लगाता हूँ मैं अभी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए हमारा जो जैक है वो कंप्लीट हो गया, हमारा कार्य पूरा हो गया, जैक फिट हो गया 100%। ठीक है दोस्तों, ये देखिए फर्स्ट क्लास चार्ज करेगा, ये कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें, आराम से चार्ज करेगा। ठीक है दोस्तों।